हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। गाइस, मेरी बाइक जो कि CB 300F है 13,500 किलोमीटर से ऊपर चल चुकी है। 3 सर्विस पहली हो चुकी है और अभी मैं 4th सर्विस करने वाला हूँ, जो कि मैं घर में करूँगा। मैंने इससे पहले 3rd सर्विस भी घर पे ही की थी, तो मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार मीटर में कितनी चली है मेरी बाइक। तो ये आप देख सकते हो, मेरी 13,642 किलोमीटर चल चुकी है। इस सर्विस में मैं अपनी बाइक में इंजन ऑयल, एयर फ़िल्टर और ऑयल फ़िल्टर चेंज करने वाला हूँ। तो इंजन ऑयल में मोटूल का यूज़ करने वाला हूँ और एयर फ़िल्टर मैंने शोरूम से ले लिया था। ऑयल फ़िल्टर मैंने मार्क। तो गैस, मैं यूज़ करने वाला हूँ ये वाला इंजन ऑयल, जो कि है मोटूल का 7100 10W50, जो कि मेरे को पड़ा 1150 का। वैसे इसमें प्रिंट 1395 का है, पर मुझे मार्केट से 1150 का पड़ गया था। और ये रहा एयर फ़िल्टर, तो इसका रेट आप देख सकते हो 234। ये रहा ऑयल फ़िल्टर, ये भी बाज़ार से लिया था, 30-40 रुपये का था। तो गाइस, ये रही बाइक। मैंने इसको पहले ही एडोब स्टैंड में लगा दिया है और मैं इसको लगभग इससे थोड़ी देर पहले मैंने इसको चलाया आधे घंटे से ज़्यादा। तो इसका इंजन अभी गर्म है। तो जब भी आप ऑयल चेंज करते हो, पहले थोड़ा बाइक चला लेना, उसके बाद ही इंजन ऑयल ड्रेन करना। तो इंजन ऑयल से शुरुआत करेंगे। यहाँ पे मैं 12 नंबर का सॉकेट यूज़ करने वाला हूँ इसको खोलने के लिए। यहाँ पे लगता है इसमें अंदर साइड नीचे से। ये रहा, अगर आपको दिख रहा है तो कैमरे में। तो सबसे पहले यही खोलेंगे, बाकी इंजन ऑयल को हम किसी डब्बे में ड्रेन कर लेंगे। गाइस, अब मैं इसके नट बोल्ट को खोलने वाला हूँ ड्रेन करने के लिए। मैं इस डब्बे में डालने वाला हूँ तेल को। तो गाइस, आप देख सकते हो डब्बा भर गया है। अब हम थोड़ा वेट करेंगे, इसको पूरा ड्रेन होने देंगे अच्छे से। बाकी चीज़ें खोल लेते हैं। तो यहाँ पे रहता है ऑयल फ़िल्टर, हमको ऑयल फ़िल्टर भी चेंज करना पड़ेगा। तो इसके लिए 8 नंबर का सॉकेट चाहिए होगा, तो मैं इसको खोलता हूँ। तो गाइस, मैं इससे खोलने वाला हूँ ऑयल फ़िल्टर की कैप। तो गाइस, एक सीन हो गया है। ये मैं बाज़ार से लेकर आया था एयर फ़िल्टर, और ये जो इसमें लगता है, दोनों में ही बहुत ही फ़र्क है। देख सकते हो, ये छोटा है और ये बड़ा है काफ़ी। तो अब मुझे कल शोरूम से या फिर इसको मार्केट में ले जाकर इसी साइज़ का लेकर आना पड़ेगा। ये तो बहुत छोटा है, यहीं पे रोकना पड़ेगा ये चीज़। अब मैं एयर फ़िल्टर तब तक एयर फ़िल्टर चेंज कर लेता हूँ, क्योंकि अब बाकी का काम तो इंजन ऑयल वगैरह ये तो कल ही डल पाएगा जब ऑयल फ़िल्टर आ जाएगा। तो मैं टाइम बचाने के लिए फ़िल्टर चेंज कर लेता हूँ। तो इस बाइक में एयर फ़िल्टर सीट के नीचे आता है। एयर फ़िल्टर के लिए ये 2 नट बोल्ट खोलने पड़ेंगे, जो कि 10 नंबर के होते हैं। 10 नंबर की टी से खुल जाएगा। बाकी यहाँ पे है, तो मैं जल्दी से ये खोल कर दिखाता हूँ। तो गाइस, ये रहा 10 नंबर की टी, इससे खोलूँगा मैं इसको। और हमको एयर फ़िल्टर का बॉक्स खोलने के लिए ये स्क्रू ड्राइवर लगेगा।
दोनों नट खुल गए हैं और इसको ऊपर को खींचना है। तो ये रहा इसका एयर फिल्टर। यहाँ पे 4 बोल्ट हैं, इनको खोलना पड़ेगा। तो वैसे चारों नट बोल्ट खुल चुके हैं और ये रहा इसका एयर फिल्टर। ये मैंने 13,000 किलोमीटर में पहली बार चेंज कर रहा हूँ। इसकी हालत देखो कैसी होगी है। ये रहा। ये रहा नया वाला और ये है पुराना वाला एयर फिल्टर। तो अब मैं इसको जल्दी से लगाता हूँ। इनकी रबड़ भी फिट करनी पड़ेंगी, इनके साथ रहती है। तो गाइस मैंने एयर फिल्टर लगा दिया है, बाकी ये भी थोड़ा साफ़ कर दिया मेरे आस-पास, और ये इसमें रबड़ भी लगा दी है, फिट कर दी है अच्छी तरीके से। तो बस अब इसको बंद करते हैं। तो गाइस आज मैं ऑयल फ़िल्टर ले आया हूँ होंडा के शोरूम से, जो कि है 146 रुपये का। ये देखो सेम साइज़। तो चलो इसको जल्दी से चेंज करते हैं, लगाते हैं बाइक में। तो गाइस इस ऑयल को साफ़ कर लेना अच्छे से, पुराना ऑयल है ये। तो इसको लगाने से पहले इसको थोड़ा ऑयल से गीला कर लेना, तभी इसको लगाना, नहीं तो इंजन हेड में ऑयल पहुंचने में टाइम लग सकता है। तो आपकी ये कवर लग जाएगा बाहर से। तो मैं जल्दी से इसको लगाता हूँ, 2 बोर्ड लगेंगे यहाँ पे, तो मैं आपको लगा कर दिखाता हूँ इसको। तो गाइस मैंने नट बोल्ट नीचे वाला जो होता है इसका, वो कल ही टाइट कर लिया था। ये देखो ये पहले लगा दिया, इसको अभी थोड़ा टाइट कर लूँगा मैं। बाकी ये कल रात भर खुला ही था, तो जितना भी इसमें पुराना ऑयल था वो सारा निकल चुका है पूरे अच्छे तरीके से। तो इसको ज़्यादा टाइट नहीं करना है, नहीं तो टूट भी जाता है। ये टाइट हो गया अच्छे से। अब हम डालेंगे इसमें इंजन ऑयल। ये पूरा 1.5 लीटर है, तो पूरा इसमें इस बाइक में 1.5 लीटर आता है पूरा इंजन ऑयल, तो मैं पूरा डब्बा डाल दूँगा। तो गाइस इसका कलर देखो, रेड कलर का है।
तो गाइस सर्विस पूरी हो गई है। इंजन ऑयल, एयर फिल्टर, ऑयल फिल्टर सब लगा दिया है बाइक में। अब इसको करेंगे स्टार्ट और मैं इसको 10 से 15 मिनट ऐसे ही रहने दूँगा स्टार्ट ही। तो चलो स्टार्ट करते हैं इसको। बाइक की सर्विस पूरी हो गई है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना।